सो गाइस अभी काफ़ी दिन से मेरा ब्लॉग नहीं आ रहा था, तो अभी थोड़ी दिन कंटिन्यू आने वाले हैं ब्लॉग, तो कंटिन्यू बने रहो मेरे ब्लॉग में। और जो नए हैं कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर दो गाइस, ताकि वीडियो का बेल नोटिफिकेशन भी प्रेस कर दो, और ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो बाकी इधर देख सकते हैं। और अभी बता दो गाइस कि अभी मेरा मोबाइल नहीं था 6-7 दिन तक, इसकी वजह से वीडियो लेट है। तो जो नए हो सब्सक्राइब कर दो गाइस। जय श्री राम, जय हनुमान। Trouble test completed. Now feel